बात कर रही हूँ। तेरा दिमाग ठीक है? मैगी कितना ठीक किसका है? क्यों मार मारे? दरम्यान में चलती दूसरा पानी फेंकती, शर्म नहीं आती? शर्म आपको आनी चाहिए यार, ये क्या चल तुम्हारा दिमाग ठीक है? पागल वागल तो नहीं होगा तुम? कसम आए हुए तुम? मैंने क्या किया? मैंने क्या किया? तुम्हारा दिमाग ठीक है? मैंने किया क्या? सर्कस में आए हुए तुम? कर रहे हो तुम यहाँ पे? बोलो तुम। मैंने क्या किया? नजर नहीं आता आपको? पागल? मैंने गरीब बंदे पे जुल्म तो ना करो। पागल है, आपको नजर नहीं आता? आप कर क्या रहे हैं? मैंने किया क्या? आप रोड में घूम रही हैं, मैंने सिर्फ हॉर्न बजाया। बदतमीज। चल आज पूछ के आजा अपना चल। बोल किस तरह रहे हैं? जा रहा है कि नहीं? चल बहुत खतरनाक तेरी। ठीक है ठीक है। मैंने क्या किया? ये तुम सर्कस में आए हुए हो? दिमाग ठीक है तुम्हारा? दिमाग है यहाँ पे तुम में? तुमसे बात कर रही हूँ, तुमसे बात कर रही हूँ। क्या पागल हो तुम? तुम में अकल है कि नहीं है? मैं तुमसे बात कर रही हूँ। मैगी की था अरे तू मतलब मार दे तेरे को। रोड पे घूमोगे तो मैं एनजी करांगा ना। जो मोड़ फैल दे आ रहे हैं। मार रही है। मार रही है।
यार पागल तो हो गया यार तेन तमीज कर रहा है तेन तमीज कोई नहीं आया Man, poor man, pleading with the eyes, gonna make you some tea someday. You got mud on your face, you big disgrace. Somebody better put you back